हलवाई का बाप चैनल में आप सबका स्वागत है। लौंग की कड़ी में हमने आपको पहले बताया जुकाम लौंग से कैसे ठीक करें और फिर बताया कि आप अपने दांतों के रोग को कैसे ठीक कर सकते हैं। आज हम बताएंगे सूखी या गीली खांसी का लौंग से कैसे करें उपचार। सबसे पहले सुबह शाम 2-3 लौंग मुंह में रखकर रस चूसते रहना चाहिए, इससे आपको फायदा होगा। लौंग या विभितिक फल मज्जा को घी में तलकर रख लेना चाहिए। इसे खांसी आने पर चूसना चाहिए, इससे सूखी खांसी में लाभ होता है। लौंग को घी में तलकर रख लेना चाहिए, इसे खांसी आने पर चूसना चाहिए, इससे सूखी खांसी में लाभ होगा। लौंग और अनार के छिलके को बराबर पीस लें, फिर इसे 1/4 चम्मच भर लेकर आधे चम्मच शहद के साथ दिन में 3 बार चाटें, इससे खांसी ठीक हो सकती है। तो दोस्तों, आज हमने बताया सूखी या गीली खांसी का कैसे करें उपचार लौंग के साथ। आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और फायदा उठाइए हमारे घरेलू उपचारों का।